रिफा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी से बराह रास्त अपने मेजबान इरफान भट्टी के साथ। सामिने मोहतरम, हमारा अगला प्रोग्राम इलाज हिफाजत के साथ, और हमारे साथ तशरीफ रखते हैं जनाब प्रोफेसर डॉक्टर मतीउर रहमान साहब, डायरेक्टर हैं हेल्थ केयर क्वालिटी रिफा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी और प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन हैं इस्लामिक इंटरनेशनल मेडिकल कॉलेज में। डॉक्टर साहब, खुश आमदीद आपका प्रोग्राम में। डॉक्टर साहब, रवायती जो हमारा एक सिलसिला गुफ्तगू का चलता रहता है पेशेंट सेफ्टी के हवाले से, लेकिन आज थोड़ा सा डिफरेंट टॉपिक है और इसमें सिर्फ पेशेंट सेफ्टी की बात नहीं बल्कि कुछ इमोशंस भी जो है वो ऐड हो जाएंगे। और जो मेरा इशारा है डॉक्टर साहब, ये कुछ दो या तीन दिन पहले की खबर थी, सोशल मीडिया पे भी उसको देखा कि मकबूजा कश्मीर के अंदर एक डॉक्टर को अरेस्ट किया गया सिर्फ इस वजह से कि उसने प्रेस के सामने, किसी मीडिया के सामने कहा कि बड़ी गंभीर सिचुएशन है, अद्वियात नहीं है, वो जो मुकम्मल तौर पे वहां पे कर्फ्यू की सिचुएशन है, पेशेंट्स की एक्सेस नहीं है हॉस्पिटल्स तक, और हॉस्पिटल के अंदर भी जो मरीज मौजूद हैं अद्वियात नहीं आ रही, तो इस पे उसको अरेस्ट कर लिया गया। तो डॉक्टर साहब, अगर हम पेशेंट सेफ्टी ही की बात करें तो इस वक्त जो मकबूजा कश्मीर में सूरत हाल है, तो पेशेंट सेफ्टी के हवाले से क्या चैलेंजेस आपको नजर आते हैं? जो बात उस डॉक्टर ने की है उसको दुनिया के बहुत मशहूर जर्नल, ब्रिटिश मेडिकल जर्नल, जो कि बड़ा ऑथेंटिक जर्नल है, बहुत इम्पैक्ट फैक्टर है, उसमें एक आर्टिकल आया है, कश्मीर कम्युनिकेशन ब्लैक आउट इज पुटिंग पेशेंट्स एट रिस्क, डॉक्टर्स वार्न। उसमें डॉक्टर्स हैव वार्न, मैं इसको रीड कर दूं इसका मुख्तसर, डॉक्टर्स हैव वार्न दैट द करंट सिचुएशन इन इंडियन एडमिनिस्ट्रेट कश्मीर वेयर द गवर्नमेंट हैज इम्पोज्ड ए सिक्योरिटी लॉकडाउन एंड कम्युनिकेशन ब्लैक आउट इज प्रिवेंटिंग पीपल फ्रॉम सीकिंग मेडिकल हेल्प। दिस इज अ बिग पेशेंट सेफ्टी इशू। बिल्कुल। In rapid response sent to the BMJ, a group of 18 doctors from India, Achha. Not from Kashmir, Sahi. From other parts of India, they are okay. They had consciences to say we should appreciate them. From across India, warned that the grim situation had led to a blatant denial of the right to healthcare. Healthcare is a basic human right. Bilkul. Patient safety is a basic human right, which is clearly violated, and this has been reported in the letter, which has been coordinated by Ramani Akturi, a Hindu certainly, a public health consultant in Madhya Pradesh. Achha. So it's not a Muslim doctor in Kashmir who is saying this. Indian doctors who are conscious enough, they have reported it to the biggest journal, and they have published it. Not only this journal, other journals have also, medical journals have also published this. Why? Because curfew means no movement. And if I have a sudden chest pain, I can't move. And there is a word in medicine that pain to needle time. Needle time means that we have to give them medicine which are required to avert the myocardial infarction or heart attack has to be given in a certain time period. If it does not reach, the patient does not reach in time, that means you are killing the patient. So one thing, I have severe abdominal pain, I have appendicitis. Again, if it does not reach in time, it may burst out and the patient can die. Now this is the transportation. Now come to the situation of the doctors and nurses. It's not easy for them to reach. So there is acute shortage of nurses and doctors in any place in the world where there's a curfew. And then even the doctors are present. They need supply. They need instruments to work properly. They need medicines. Now, in curfew situation, you can understand supply is always disturbed. So what happens? They are not getting medicines in the hospital. They are sometimes, they don't have even, because the maintenance people are not there, maybe their electrical system is not working. So all these are patient safety issues. So we can understand. I even watched a movie on a social media that there was a raid on hospital. The army and the security personnel, they were entering in the hospital and everybody was shouting, everybody was crying. Yes, it is a truth, and this is happening. You see,
a time was there that anywhere in the world, mosques, hospitals, nobody will dare. Even if the big worst enemy enters a mosque, they will not dare to enter the mosque. Yeah, and schools. And schools. Yeah. But now even on the border areas, Dr. Saab, they paint the roof with the red paint. Yes. Which means that this building is either a mosque or a school, yes, or a hospital. Yes. So they shouldn't bomb that building. Yes. So these are not happening. You can read the news and you can know that hospitals are being bombed in Afghanistan, hospitals are being bombed in Syria, hospitals are being bombed in a lot of other countries. So I think we have lost humanity touch. And especially in Kashmir, you know, whatever is happening, certainly it's a very, very big healthcare issue. And number of articles is being published, number of people are talking about it and trying to raise the issue, but it's turning to deaf ears. That's a very unlucky thing. And we should pray and we should do everything to make sure that the patients get their healthcare, which is their basic right. Dr. Saab, if we talk about the patient's safety, what are the problems in a war situation regarding to patient safety? As we know, we have discussed a lot of time, patient safety means do no harm. This is war. Do no harm. Okay. Yeah. Whenever there is a war or there is a curfew or there is an interruption in the normal movement, as I mentioned earlier, that the patient does not get the proper health care. It may be starting from not getting OPD coverage. It may be worse when it is inside the hospital. It may be even worse when the person who is seriously sick cannot reach in time to the hospital. And even if he reaches, if the facility does not have proper medicines, enough doctors, because certainly whenever there is a curfew, there is a war situation, the doctors unluckily are also targeted, as you mentioned, that he was arrested because he was telling that there is a situation where patients are not getting proper treatment. So these are the issues, basic issues, because if you want to, patient safety means you have to deliver safe care. And in any situation which is not normal, war is certainly a graver situation and graver situation. Curfew is also a grave situation, though there is not an open war, but this is a war. This is a war. Because if there is nothing wrong, why should you clamp the movement of people out of the houses? That means you want to put them in the houses and do whatever you like. It can also occur that even in the houses, the patients are not getting medicines. You know that? All the pharmacies are closed. When you impose a curfew, you don't let the pharmacy open. Even if they let them open, who can reach there? So number one thing is, a person who is getting, for example, commonly blood pressure medicines. If he does not get blood pressure medicines, his blood pressure can increase and he can lead to all unsafe things. He can have even brain hemorrhage, he can have heart problems. The people who have diabetes, they can go to diabetic coma. And things like that, I mean, you can keep on talking and it doesn't never end. But the thing is that whenever there is a war situation, and curfew is part of it, is certainly going to harm a patient. That means patient safety is jeopardized. So I think that's very important. Dr. Saab, main chahunga ki jo guftagu hamari hi angrezi zuban mein hamare urdu samajhne wale samin ki aasani ke liye agar aap repeat kar dein urdu mein ke basically hum kashmir ki baat kar rahe the aur ek article ka aapne zikr kiya jisme ye bataya gaya کہ کشمیر میں جو ہے وہ کیا گمبھیر سچویشن ہیلتھ کے حوالے سے جو ہے وہ آگے پیش آ سکتی ہے اور آپ نے مینشن کیا کہ جو ریسرچ جن لوگوں نے آرٹیکل لکھا وہ کوئی کشمیری مسلمان نہیں بلکہ وہ ہندو ڈاکٹرز ہیں انڈیا کے دیگر علاقوں سے رہنے والے لوگ ہیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو موجودہ صورتحال ہے اس میں پیشنٹ سیفٹی کے حوالے سے کس قسم کے مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے ہمارے مقبوضہ کشمیر کے بہن بھائیوں کو بہت شکریہ آپ کا میں اصل میں انگلش میں اس لیے کہہ رہا تھا کہ ہمارا یہ پروگرام انٹرنیشنلی جا رہا ہے آج کل اور دنیا کے بہت سارے ادارے ایچ آئی اور ایچ آر کی وہ بہت بڑے پیشنٹ سیفٹی کے ادارے بھی اس کو سنتے ہیں اور اپنے ویب سائٹ پہ بھی ڈالتے ہیں لیکن اصل بات تو یہ کہ ہمیں خود سمجھنے کی ضرورت ہے جو ہم نے ڈسکس کیا وہ یہی کیا
कि इस वक्त कश्मीर में पेशेंट सेफ्टी की सूरत हाल बहुत खराब है, और जब किसी ने आवाज उठाई एक डॉक्टर ने तो उसको कैद कर लिया गया। ये बड़ी बदनसीबी की बात है। और जो सबसे अहम बात है कि इसको जो इंडिया के चंद 18 डॉक्टर्स ने ब्रिटिश मेडिकल जर्नल, जो कि दुनिया का एक बहुत मशहूर मेडिकल जर्नल है, बहुत ही ऑथेंटिकेटेड है, उसको उन्होंने एक मरासला भेजा और उन्होंने इसको छापा है रिसेंटली कि डॉक्टर्स ने वार्न किया है, जो उसने लिखा है कि डॉक्टर्स ने लोगों को खबरदार किया है कि जो इंडियन एडमिनिस्ट्रेट कश्मीर में जो मौजूदा सूरत हाल है, जहां हुकूमत ने सिक्योरिटी लॉकडाउन के नतीजे में कम्युनिकेशन ब्लैकआउट भी कर दिया है, ना इंटरनेट है, ना टेलीफोन है, ना कुछ है, उसके नतीजे में लोगों को मेडिकल हेल्प लेने में मुश्किलात पेश आ रही। बड़ी कॉमन सेंस की बात है, अगर मैं इंटरनेट से बात कर सकता, टेलीफोन नहीं कर सकता, मोबाइल नहीं कर सकता, तो कश्मीर वैसे भी बहुत ही पहाड़ी इलाके हैं और वहां कम्युनिकेशन की पहली ही सूरत हाल मुश्किल थी। अब अगर बिल्कुल बंद कर दिया गया है, तो अगर फर्ज कर ले कि मुझे सीने में दर्द होता है, किसी भी मेरे कश्मीरी भाई को सीने में दर्द होता है, और उसको खुदा न खास्ता हार्ट अटैक, जो कि बहुत अनकॉमन नहीं है, और इस स्ट्रेसफुल सिचुएशन में जिनको ना भी होना हो, उनको हार्ट अटैक होने के चांसेस बढ़ जाएंगे, क्योंकि स्ट्रेस लीड्स टू हार्ट इश्यूज। तो हम कहते हैं कि दर्द होने से दवा मिलने तक का जो वक्फा है वो बड़ा क्रुशल है। जैसे ही चेस्ट पेन हुआ, और अगर वो MI है या हार्ट अटैक का है, और दवा उसको जितनी जल्दी मिलेगी उतनी चांसेस उसके डैमेज ना होने के हार्ट के हैं। जितना डिले होगा उसके नतीजे में हार्ट फेलियर में चला जाएगा। हार्ट उसमें होता है कि मायोकार्ड इन्फेक्शन में हार्ट की नेक्रोसिस हो रही होती है, टूट फूट हो रही होती है, उसका वो हिस्सा बेकार हो रहा होता है। तो अगर जल्दी मिल जाएगा तो कम से कम नुकसान होगा और बाद में मसाइल कम से कम होंगे। देर होगी तो हो सकता है कि वो बहुत ज्यादा हिस्सा नाकारा हो जाए और वो प्रॉपर काम ना कर सके, और खुदा न खास्ता कंप्लीट हार्ट फेलियर या कंप्लीट ब्लॉकेज भी हो सकती है और मौत वाकई हो सकती है। उसको छोड़ें, ये तो बहुत ग्रेव सिचुएशन की बात कर रहा हूं मैं, सादा सी बात है कि मुझे मैं हाइपरटेंसिव हूं, मेरा एक कश्मीरी भाई हाइपरटेंसिव है, उसको अचानक सर में शदीद दर्द हुआ और ब्लड प्रेशर उसका 130 और 190 और 130 है। अब उसको मेडिकल हेल्प की जरूरत है, वो घर में उसका इलाज नहीं हो सकता। अब अगर उसका उसके लिए रास्ते बंद है बाहर, वो कोई एम्बुलेंस को आप इजाजत तो देंगे, लेकिन एम्बुलेंस को पता कैसे लगेगा जब वो कम्युनिकेट नहीं कर पाता। तो नेचुरली यू आर डिनाइंग हेल्थ केयर, एंड डिनाइंग हेल्थ केयर इज डिनाइंग, आपने उसको हेल्थ केयर से महरूम किया, और हेल्थ केयर से महरूम करना बहुत शदीद बहुत बड़ा जुर्म है। ये इंसानी बुनियादी इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी है। अच्छा, अब चलिए ये भी मैं इससे भी कम सिचुएशन पे आता हूँ। एक ब्लड प्रेशर, डायबिटीज और दमा और ये तमाम चीजें एक लाइफ लॉन्ग मेडिसिन मांगती हैं। अगर इनकी दवाएं मुस्तकिल मिलती रही तो पेशेंट ठीक रहेगा, का कोई हार्म नहीं होगा। लेकिन अगर उसकी दवा इंटरप्ट होती है, क्योंकि रुक जाती है, क्योंकि उसके पास जो दवा खरीदी हुई थी वो 15 दिन की खरीदी हुई थी, अब अचानक कर्फ्यू लग गया, अब किस तरह वो मेडिकल स्टोर पे जाए, बाहर निकलता है तो एक आम कर्फ्यू की सिचुएशन नहीं। बाय द वे, वो तो एक वो मुसलमान है जिसके पीछे लोग लगे हुए हैं, उसको तो बेगुनाह पकड़ लेते हैं। तो बेचारा वो कहता है, अब कोई बाप कोई माँ अपने ब्लड प्रेशर के इलाज के लिए अपने प्यारे बेटे को बाहर नहीं भेजेगी, अपनी प्यारी बेटी को नहीं भेजेगी जिसको इज्जतदारी का खतरा है, जिसको अगवा किए जाने का खतरा है, जिस बेटे को अरेस्ट किए जाने का खतरा है और उसको टॉर्चर करने का खतरा है। तो माँ या बाप या भाई कहता है, भाई तू यही रहे, कोई बात नहीं, मैं बर्दाश्त कर लूंगा। तो क्या हो रहा है, हम उसको दवा नहीं प्रोवाइड कर रहे, जो अगेन एक ह्यूमन राइट की खिलाफ वर्जी है। तो ये मुझे बड़ी मुसरत हुई, खुशी हुई कि कम से कम इंडिया के डॉक्टरों ने, 18 डॉक्टरों ने ये मरासला BMG को लिखा है, और वो डॉक्टर मध्य प्रदेश का डॉक्टर है। सही, वो कश्मीर से ताल्लुक उसका नहीं है, और इस पे बड़ी लेदे हुई है। BMJ के ऊपर इंडिया के लोगों ने बड़ी लान तान की कि आपने क्यों लिखा है, लेकिन वो BMJ ने तो हक परस्ती की मिसाल कायम की है। उनके पास एक चीज आई, उसमें चीज थी। और इस वक्त मैं आपको बता दूं कि दुनिया में मैं और चांसलर हम लोग लंदन गए हुए थे एक साल पहले, तो हमारी जो BMJ की जो चीफ एडिटर है फाउना, उसने हमें कहा था कि इस वक्त पेशेंट सेफ्टी का कोई भी आर्टिकल हम कम से कम वक्त में शाया करते हैं, ये सबूत है इसका। बिल्कुल, क्योंकि देखिए पेशेंट सेफ्टी तो बहुत अहम चीज है, और एज ए मुस्लिम पेशेंट सेफ्टी क्या, डू नो हार्म, हमें तो कुरान ने कहा है
کہ ایک انسان کی ہلاکت سارے انسان انسانیت کی ہلاکت ہے, ایک شخص کی جان بچائی اس سارے انسانیت کی جان بچائی. تو اس وقت بہت ہی گرم صورتحال ہے پیشنٹ سیفٹی کے, نہ مریضوں کا علاج گھر پہ پراپر ہو رہا ہے, نہ اسپتالوں میں ہو سکتا ہے. نتیجے کے طور پہ جو ہم اس کے لفظ استعمال کرتے ہیں موربیڈیٹی اینڈ مورٹیلیٹی, نقصانات اور اموات سٹینلی بڑھ گئی ہیں. چونکہ ایک لاک ڈاؤن ہے, ایک کلیمپ ہے, ایک بند ہے, تو وہاں سے معلومات نہیں آ رہی ہیں, لیکن یہ چیز آئے گی اور دنیا کو بہت جلد پتہ چل جائے گا کہ اس کے نتیجے میں بہت جانی نقصان ہو رہا ہے. باقی جو نقصان فوجی کاروائیوں کے طور پہ تو جو ہو رہا ہے, لیکن عام مریضوں کا پیشنٹ سیفٹی کے حوالے سے بہت بڑا نقصان ہو رہا ہے. ڈاکٹر صاحب, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی ایک جنگی حکمت عملی ہو سکتی ہے, علاج سے لوگوں کو محروم رکھنا, ان کو نفسیاتی طور پہ دباؤ میں لے کے آنا؟ اور اس سے پہلے اگر ہم جنگوں کی ہسٹری دیکھیں تو اس طرح کے واقعات پیش آتے رہے ہیں. امریکہ کے اندر کوئی 200,000 ریڈ انڈین جو ہے وہ ان کو غلط قسم کے جراثیمی کمبل دیے گئے ان کو, کہ یہ آپ اوڑھیں, سردیاں تھیں, اور جن جنہوں نے وہ کمبل اوڑھے ہیں ان کو بیماریاں لگی ہیں اور وہ مرے ہیں. اصل میں اس کو ہم حکمت عملی نہیں بلکہ ہم اس کو جنگی اصولوں کی شدید خلاف ورزی کریں. صحیح, جنگ میں اس طرح نہیں ہوتا. ان کا تو فلسفہ ہی ڈاکٹر صاحب یہ ہے کہ محبت اور جنگ میں سب جائز ہے, لیکن نہیں, یہ ٹھیک نہیں ہے. جنگ اس سے ہوتی, دیکھیے دو فوجی ہیں, جیسے ہی وہ فوجی زخمی ہوتا ہے اس کے اوپر کوئی بھی کاروائی آپ نہیں کر سکتے. صحیح, جس نے اس کو زخمی کیا ہے اس کا فرض ہے کہ اس کی دیکھ بھال کرے. تو یہ جو کچھ ہوا ہے, اینتھریکس وار, یہ جو عراق میں ہوا جراثیم, یہ جنگی حکمت نہیں ہے. سوری, ہیروشیما پہ بم گرانا, ایٹم بم گرانا, جہاں آج تک بچے جو ہے نارمل پیدا نہیں ہوتے, تو یہ جنگی حکمت ملی نہیں ہے, ایک کامیابی حاصل کرنے کا طریقہ ہے. جنگ کے اصولوں, ہر چیز کے اصول ہوتے ہیں, جنگ کے بھی اصول ہوتے ہیں. تو یہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ مناسب ہے, لیکن بہرحال آج کل کے زمانے میں وہ آپ نے جو بات کہی جنگ اور محبت میں سب جائز ہے, تو یہ غلط ہے. مجھے وہ نظم کا مصرع یاد آ رہا ہے کہ جنگلوں کا بھی کوئی دستور ہوتا ہے, کہ وہاں پہ جو درندہ جب اس کا پیٹ بھر جاتا ہے تو پھر وہ باقی جانوروں کو کچھ نہیں کہتا. ایسے ایسے ہی, لیکن انسانوں کا حال تو بڑا ڈیفرنٹ ہے اس حوالے سے کہ ان کا پیٹ بھرتا ہی نہیں ہے. جی, اصل میں بنیادی طور پہ جب آپ جنگی جنون میں مبتلا ہو جائیں تو جنگی جنون ایک نارمل فیز نہیں ہے. ایک نارمل انسان کے اوپر جب جنون کسی قسم کا بھی ہو, چاہے جنگی ہو, چاہے محبت کا ہو, چاہے کچھ بھی ہو, وہ ایک نارمل فیز نہیں ہے. دیکھیے بہت اہم بات یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جنگ شاید بہت سارے مواقع پہ ضروری ہوتا ہے, لیکن وہ جنگ ایک خاص مقصد کے تحت ہونا چاہیے. عالم انسانیت کی تباہی کے لیے, انسانیت کی تباہی کے لیے وہ جنگ نہیں ہوتی. اور جب آپ تباہی شروع کرتے ہیں تو پھر اس کو انتہا نہیں ہوتی, کیونکہ وہ پھر فال آؤٹ کہیں نہ کہیں ہوتا ہے. تو یہ ہماری بدنصیبی ہے کہ فی زمانہ ہم نے بہت ساری اپنی ڈیفینیشنز چینج کر دی ہیں, اصطلاحات جو ہماری ہے وہ ٹوٹلی چینج ہے, اور ہم اس پہ عمل کر کے بڑے خوش ہوتے ہیں کہ ہم نے بہت کامیابی حاصل کی. یہ کامیابیاں نہیں ہیں, یہ کمزوریاں ہیں. صحیح ڈاکٹر صاحب, چونکہ ہم فیس بک پہ بھی لائیو ہیں, میں شروع میں مینشن کرنا بھول گیا, ہمارے سامعین کے لیے یہ سہولت حاصل ہے کہ اگر ان کے پاس انٹرنیٹ ہے تو فیس بک پہ اس پروگرام کو لائیو دیکھا جا سکتا ہے. ایک فائدہ اس کا یہ ہوتا ہے کہ وہ آرکائیو میں چلا جاتا ہے پروگرام. اگر آپ کچھ باتیں مس کر گئے ہوئے ہیں تو آپ جب چاہیں ہمارا پروگرام وہاں سے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں, آپ کی ایکسیس میں رہتا ہے ہر وقت, جبکہ ریڈیو پہ یقیناً یہ سہولت موجود نہیں ہے. اور دوسرا یہ کہ آپ کمنٹ باکس میں سوالات بھی ہمیں بھیج سکتے ہیں. طاہر عباس نے ہمیں جوائن کیا ہے, محمد ذیشان رشید نے جوائن کیا ہے, عمران عوان نے, امجد چودھری, ان لوگوں نے ہمیں فیس بک پہ جوائن کیا. آپ تمام حضرات کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے پروگرام دیکھتے ہیں, ہماری نشریات کو پسند کرتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب, ایک اور ایشو جو ہم دیکھتے ہیں میڈیا کے اندر, پیلٹ گنز استعمال ہو رہی ہیں وہاں پہ, اور وہاں خاص طور پہ جو ینگ, چونکہ باہر جو لوگ نکلتے ہیں اب وہ نوجوان ہی ہیں زیادہ تر, ظاہر ہے کہ بزرگ یا خواتین, خیر کشمیر میں تو سچویشن ڈیفرنٹ ہے, وہاں تو اب بزرگ اور خواتین بھی میدان میں آگے ہوئے ہیں, لیکن بہت سارا یوتھ جو ہے, سینکڑوں لوگوں کی آنکھیں جو ہیں وہ ختم ہوئی ہیں, اور ینگ بچوں کی بالکل کے, اور اس طریقے سے وہ ڈیمیج ہوئے ہیں کہ ان کا کوئی چانس نہیں رہا کہ آئندہ زندگی میں وہ کبھی دیکھ سکیں گے. اصل میں اگین پیلٹ گن از ناٹ الاؤڈ, یہ صریحاً خلاف ورزی ہے, لیکن کیا کیجئے کہ دنیا اب بہت ساری چیزوں آنکھیں بند کر لیتی. صحیح,
हम यही अगर किसी डेवलप्ड कंट्री में हो जाए तो एक हंगामा मच जाए, ऐसा ही, लेकिन बर्फ गिरती है तो बेचारे माइट इज राइट, फिर अगेन उन्हीं का फलसफा है। एग्जैक्टली। अच्छा एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊं आपको कि इंडिया में एक पिटीशन फाइल हुआ है। अच्छा, एक पिटीशन हैज बीन फाइल्ड बाय तहसीन पूनावाला सबमिटेड दैट पीपल वर नॉट एबल टू अवेल इवन बेसिक सर्विसेज सच एज हॉस्पिटल। आप इमेजिन करें, हम तो ये बात कर रहे थे कि हॉस्पिटल पहुंचने के बाद मसाइल, ये एक पिटीशन फाइल हुआ है इंडियन, एक जो कि कश्मीरी नहीं है, कि वो एक थ्री जज बेंच जस्टिस अरुण मिश्रा जिसके हेड हैं, उन्होंने उसको एक्सेप्ट किया है, लेकिन उन्होंने 2 वीक के लिए उसको एडजर्न कर दिया विदाउट पासिंग एन ऑर्डर। नाउ दिस इज अगेन कि अब फिर हम किसके पास जाएं, किसके दामन अपना लहू तलाश, हाथ पे अपना लहू तलाश करें। सही, एक कंशियसियस पर्सन ने एक अदालत का दरवाजा खटखटाया है और उन्होंने उसको एक्सेप्ट भी किया है, लेकिन उस पे उन्होंने कहा 2 हफ्ते बाद सुनेंगे। जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। तो मतलब कहने का मकसद ये है कि ये तो उसने ये कहा कि भाई लोग हॉस्पिटल तक ही नहीं पहुंच पा रहे, तो इससे बड़ा पेशेंट सेफ्टी का इशू हो सकता है? आप मरीज को इलाज ही ना दें। देखिए, इलाज के नतीजे में मसाइल तो होंगे ही, जब वो अस्पताल ही ना पहुंच सके और बीमार हो, तो ये तो बेसिक पेशेंट सेफ्टी तो छोड़ें, ये तो बेसिक हेल्थ केयर राइट जो कि यूएनओ पता नहीं कहाँ है, यूएनओ का ये फर्ज है कि इसी बात को उठे, लेके उठे कि जी हम आप मरीजों को बेसिक ह्यूमन राइट कैसे ले सकते हैं। तो मेरे ख्याल में बहुत सारे मसाइल हल हो जाए। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, अगर हम मजीद इस हवाले से गुफ्तगू करें, मकबूजा कश्मीर चूँकि हमारे अब टॉपिक का एक हिस्सा बन गया हुआ है, आपने फरमाया कि किस तरह से अद्वियात तक रसाई नहीं, हॉस्पिटल्स के अंदर अगर अमला उनकी कम्युनिकेशन नहीं होगी वो पहुंच नहीं पाएंगे, और इसी तरह घरों में अगर कोई ऐसे पेशेंट्स मौजूद हैं जो कुछ ऐसी अद्वियात इस्तेमाल करते हैं जो रोज़मर्रा ज़िंदगी में, जैसे आपने जिक्र किया हाइपरटेंशन की जो अद्वियात है रोजाना उसको इस्तेमाल किया जाता है, दमा है, दमा, मैं आपको बताऊं कि अगर उसकी दवाइयां हाइपरटेंशन की, दमा की, इन तमाम चीजों की दवाइयां रेगुलर इस्तेमाल करते रहे, देयर इज नो इशू, वो लाइफ लॉन्ग ट्रीटमेंट है। अगर उसकी दवा नहीं मिलेगी तो जो अटैक होगा उसके लिए बेसिक चीज ऑक्सीजन चाहिए, दवाइयां तो छोड़ दें आप, सही, ऑक्सीजन भी अगर उसको नहीं मिलेगा तो तकरीबन उसको आपने मार डाला। सो इट्स killing a patient, it's a big harm to the patient, that's a big patient safety issue. अच्छा डॉक्टर साहब, ऐसे सिचुएशन में हमारे पास फिर ऑप्शन क्या रह जाता है? क्या हम इन मामलात को इंटरनेशनल कोर्ट के अंदर चैलेंज कर सकते हैं? असल में मैं पेशेंट सेफ्टी के हवाले से बात कर रहा हूं, बाकी वो सियासी तौर पे तो वो है ही है, बिल्कुल हम ले जा सकते हैं, गवर्नमेंट पाकिस्तान का भी स्टैंस है कि हम इसको बैन अलकामी अदालत में लेके जाएंगे। हम इसको पेशेंट सेफ्टी के बजाय हम हेल्थ केयर राइट्स जो कि बुनियादी हकूक हैं बिल्कुल उसको लेके जा सकते हैं कि जी ये लोगों को, ये हम एविडेंस वहां से बड़ा आराम से मिल जाएगा कि इतने अस्पताल में इतने अस्पताल बंद हैं जो कि बंद होंगे, तो इसके जो लोग हैं इनके इलाज फार्मेसीज बंद हैं, तो इट कैन, व्हाई नॉट। हम देखिए सबसे अहम बात जो है गो के दुनिया के का जमीर सो रहा है, हमारे मामले में सो रहा है, बाकी उनके जमीर हर चीज पे जाग जाते हैं। डॉक्टर साहब, आप अपने प्रोग्रामों में बारहा जिक्र कर चुके हैं हमारे कुछ बैन अलाकवामी इदारों के पेशेंट सेफ्टी के हवाले से, क्या उन इदारों को अप्रोच किया जा सकता है इस हवाले से और वो क्या किरदार इसमें अदा कर सकते हैं? देखिए ये जो इदारे हैं वो तमाम के तमाम कोई हुकूमत के इदारे नहीं है, ठीक है, लेकिन चूंकि मैंने इसमें शुरू में इंग्लिश में क्यों बात की, इसीलिए की ये उनको जाएंगे और मैं यकीन से कहता हूँ कि उस पे वो जरूर कोई ना कोई बात करेंगे, लेकिन जाहिर है वो हुकूमती लेवल पे मुदाखलत तो नहीं कर सकते, लेकिन बहरहाल एक आवाज उन तक तो पहुंचेगी। बिल्कुल, और इंशाल्लाह आज हमने पहुंचाई है। बिल्कुल बिल्कुल, यही जो है हमारे बस में जो है, जी जी वो तो हम करें, हमने करना है, बिल्कुल करना है। तो डॉक्टर साहब, मजीद कुछ उस आर्टिकल के हवाले से कुछ तफसीलात शेयर करना चाहेंगे? मैं यही कहूंगा कि जो हेल्थ केयर के जो लोग हैं, बीएमजे है, उसमें न्यू इंग्लैंड जर्नल है, मतलब बड़े जर्नल्स में आर्टिकल्स आए और बड़े ही सख्त किस्म के आर्टिकल आए, क्योंकि उनको ये समझ आ रही है कि ये अगर नहीं किया तो फिर हम अपना हक अदा नहीं करेंगे। लेकिन बात यह है कि
हमें भी इस मामले में आवाज उठाने की जरूरत है, जिस तरह आप ये प्रोग्राम कर रहे हैं, तमाम जो हमारे मीडिया, क्योंकि देखिए मीडिया हाउसेस आर वेरी पावरफुल टू, बिल्कुल हम सबको इस किस्म की प्रोग्राम्स करने की जरूरत है, क्योंकि देखिए कतरा कतरा मिलके समुद्र बनता है, अचानक कुछ नहीं होता। तो अगर हम सब लोग अपनी आवाज उठाएं, जैसे आज इंशाल्लाह ताला हम 12 बजे पूरी कौम इंशाल्लाह बाहर निकल रही है, तो इस तरह हमारे डॉक्टर लोगों को, डॉक्टर्स की कम्युनिटी को भी, पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन को भी, पीएमडीसी को, तमाम स्पेशली पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन को जो कि हमारी डॉक्टरों की नुमाइंदा है, उनको इसमें पूरा हिस्सा लेना चाहिए। हम पाकिस्तान से भी आर्टिकल्स लिख के भेजें, इंशाल्लाह मैं भेजूंगा, तो हमें ये भेजना चाहिए कि ये, अगर देखिए अपने हिस्से का चिराग तो जलाना पड़ेगा, बिल्कुल जुल्मतों की शिकायतें करने का फायदा नहीं है, कि हमें ये पता है कि हमारे हिस्से की या हमारी जंग कोई नहीं लड़ेगा, हमारे लिए आवाज उठाना है। हम देखिए जब तक हम खुद आवाज नहीं उठाएंगे, हमारे लिए कोई आवाज नहीं उठाएगा, और ये तो मैं समझता हूँ कि ये हमारा, हम पे फर्ज है। हमारा मुसलमान भाई तकलीफ में है, तो हम अगर आवाज ना उठाएं, और एक जायज बात है कि आप बाकी बातें अपनी जगह करते हैं, लेकिन ये उसके बुनियादी हकूक, उसका खाना पीना, उसका, देखिए आप छोड़ दें इसको मेडिसिन, गजा का ना मिलना इज ए पेशेंट सेफ्टी इशू। अगर एक मरीज है, उसको अगर प्रॉपर गजा नहीं मिल रही है, उसके नतीजे में कुछ भी खाएगा तो उसके, उसको नुकसान हो सकता है। तो गजा का ना मिलना, तो प्रॉपर जब कर्फ्यू सिचुएशन हो या लॉकडाउन सिचुएशन, उसमें गजा कहां से मिलेगी? मार्केट्स बंद, सब्जी मंडी बंद, गोश्त बंद, हर चीज बंद। तो वो जो बच्चा से बूढ़ा, जो बच्चा पैदा हुआ है, उसको भी दूध की जरूरत है। माँ की दूध शायद ना हो, और माँ भी के दूध उस वक्त होगा जब कुछ खाएगी, खुराक होगी, जब उसकी खुराक, जब उसकी खुराक बंद हो जाएगी, तो ये क्या हेल्थ केयर का बहुत बड़ा इशू है? पेशेंट सेफ्टी तो एक कंपोनेंट है हेल्थ केयर का ना, ये तो मेन इसका इशू है कि हेल्थ केयर एट दिस मोमेंट इन कश्मीर इज नॉट एट पार विथ एनी स्टैंडर्ड। जो हमारी बुनियादी हकूक हैं किसी भी शख्स के, वो उसकी सरीहन खिलाफ वर्जी है, और कोई भी मुहज्जब माशरा उसकी इजाजत नहीं दे सकता। अगर इसकी इजाजत देगा तो इसका मतलब वो मुहज्जब माशरा नहीं है। अगर दुनिया के ममालिक इस पे आवाज नहीं उठाते, तो वो अपने आप को मुहज्जब कहलाने के हकदार तो हरगिज नहीं है। बिल्कुल सही। चलिए हम उन लोगों से शिकायत शायद कम करें जो कि अफ्रीका के वो ममालिक जो कि अब बहुत पीछे है ह्यूमन राइट्स पे, और बहुत सारे ममालिक जो ह्यूमन राइट्स, वो ममालिक जो ह्यूमन राइट्स को बात करते हुए उनकी आवाज नहीं थकती है, और हमारे यहाँ एक छोटी सी बात हो जाए तो बड़े बड़े आर्टिकल छापते हैं। कहाँ ह्यूमन राइट वॉच, कहाँ ह्यूमन राइट वायलेशन वाले लोग? और हमारे यहाँ भी कुछ ऐसे लोग, डॉक्टर साहब, एक हमारा एक लिबरल तबका जो बड़ी छोटी छोटी चीजों को बड़े इशू बना के मीडिया के ऊपर लेके आता था, इतने बड़े मामले में खामोश। हमारी मलाला यूसुफ जई साहबा खामोश हैं, शर्मीन उबैद चिनाए साहबा जो हैं, जो छोटे से इशू को लेके वो अपने मुल्क की बदनामी का बायस तो बन सकती हैं, लेकिन इतने बड़े जो है पैमाने पे जो इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां हो रही हैं, उस पे उस तरह की, वो हमारी कोई जो इस तरह की एनजीओज और ये सारा सिलसिला हम देखते थे, सब खामोश हैं। बिल्कुल, बड़ी मुजरमाना खामोशी है। बहुत शर्म की बात है, बहुत अफसोस की बात है, और मेरे ख्याल में हमें आंख खोलने की जरूरत है। हमें अपने अंदर और बाहर के दोस्तों और दुश्मनों को पहचानने की जरूरत है। लास्ट टाइम आपको याद है कि हमारे एक डॉक्टर साहब ने बीबीसी को इंटरव्यू दे दिया था कि पाकिस्तान के डॉक्टर निकम्मे हैं, पाकिस्तान के डॉक्टर चोर हैं, पाकिस्तान, वो क्यों नहीं इंटरव्यू दे रहे हैं? उन जैसे डॉक्टर्स क्यों नहीं बीबीसी को अब इंटरव्यू दे रहा? बीबीसी उनसे ही क्यों इंटरव्यू नहीं ले रहा? बीबीसी ने ये इंटरव्यू तो ले लिया, बिल्कुल, ये इंटरव्यू क्यों नहीं ले रहा है कि आपका क्या ख्याल, जैसे आप मुझे बुला के आज पूछ रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं, इस तरह बीबीसी और बहुत सारे डॉक्टर्स से डिस्कस कर सकता है। लेकिन वही वाली बात है कि मुहज्जब माशरे या मुहज्जब कौमों की बातें तो जरूर हैं, अमली तौर पे डबल स्टैंडर्ड्स। बिल्कुल सही। और जहां डबल स्टैंडर्ड्स होता है, वो माशरा, वो सोसाइटी कभी कामयाब नहीं रहती। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। सामने मोहतरम प्रोग्राम इलाज हिफाजत के साथ आप समाअत फरमा रहे थे, हमारे साथ मौजूद रहे जनाब प्रोफेसर डॉक्टर मतीउर रहमान साहब, डायरेक्टर हेल्थ केयर क्वालिटी रिफा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी, प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन इस्लामिक इंटरनेशनल मेडिकल कॉलेज।